बिजली क्यों गिरती हैं और कैसे गिरती है, आइए समझते हैं। 1. बादलों के अंदर आवेश का निर्माण। आंधी तूफान वाले बादल, जिन्हें क्यूमुलोनिम्बस बादल कहते हैं, बहुत ऊंचे होते हैं और इनमें होते हैं पानी की बूंदें, बर्फ के क्रिस्टलों, तेज ऊपर और नीचे की हवा की धाराएं इन कणों को आपस में टकराने पर मजबूर करती हैं। टकराव के दौरान इलेक्ट्रॉन एक कण से दूसरे कण में चले जाते हैं। बर्फ के क्रिस्टल सामान्यतः धनात्मक धनात्मक आवेशित हो जाते हैं। भारी ग्रॉपल ऋणात्मक ऋणात्मक आवेशित हो जाते हैं। हवा की गति के कारण धनात्मक आवेश बादल के ऊपरी भाग में जमा हो जाते हैं। ऋणात्मक आवेश बादल के निचले भाग में जमा हो जाते हैं। इस अलगाव से एक बहुत शक्तिशाली विद्युत क्षेत्र बनता है। 2. विद्युत क्षेत्र बहुत शक्तिशाली हो जाता है। सामान्यतः हवा बिजली की खराब चालक होती है, लेकिन जब आवेशों का अंतर बहुत अधिक हो जाता है, विद्युत क्षेत्र की शक्ति हवा की प्रतिरोध क्षमता से अधिक हो जाती है, तो हवा टूट जाती है, ब्रेकडाउन और बिजली के प्रवाह का रास्ता बन जाता है। इसे हवा का विद्युत अपघटन, इलेक्ट्रिकल ब्रेकडाउन ऑफ एयर कहते हैं। चरण 3. रिटर्न स्ट्रोक। जब दोनों बादल मिलते हैं तो एक बहुत शक्तिशाली विद्युत धारा ऊपर की ओर बहती है। यही चमकीली चमक हमें बिजली के रूप में दिखाई देती है। 4. बिजली इतनी चमकीली क्यों होती है? बिजली का मार्ग आसपास की हवा को लगभग 30,000 डिग्री सेल्सियस तक गर्म कर देता है, जो कि सूर्य की सतह से भी अधिक गर्म होता है। इस अत्यधिक गर्मी के कारण हवा के अणु प्लाज्मा में बदल जाते हैं। उत्तेजित परमाणु ऊर्जा छोड़ते हैं, जो दृश्य प्रकाश के रूप में दिखाई देती है। यही चमकता हुआ प्लाज्मा हमें बिजली के रूप में दिखाई देता है। 5. बिजली के प्रकार। बिजली अलग-अलग तरीकों से गिर सकती है। बादल से बादल, बादल से जमीन, बादल के अंदर, जमीन से बादल। सभी प्रकार की बिजली में प्रकाश इसलिए बनता है क्योंकि इनमें तेज विद्युत विसर्जन होता है। 6. बिजली के बाद गरज क्यों होती है? बिजली हवा को तुरंत गर्म कर देती है। गर्म हवा अचानक फैलती है। इससे एक झटका तरंग, शॉक वेव बनती है, जिसे हम गरज, थंडर के रूप में सुनते हैं। चूंकि प्रकाश की गति ध्वनि से बहुत अधिक होती है, इसलिए हम पहले बिजली देखते हैं। सारांश: बिजली तूफानी बादलों में विद्युत आवेशों के अलग होने के कारण बनती है। जब आवेशों का अंतर बहुत बढ़ जाता है, तो अचानक विद्युत विसर्जन होता है। इससे हवा बहुत अधिक गर्म होकर चमकता हुआ प्लाज्मा बन जाती है। यही चमकता हुआ प्लाज्मा हमें तेज रोशनी वाली बिजली के रूप में दिखाई देता है।